हेलो दोस्तों, एक इलेक्ट्रॉनिक में आपका स्वागत है। दोस्तों, कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो हमारे पास ये 3055 वाला ट्रांजिस्टर वाला हमारा ये एम्पलीफायर आया है, जिनसे कि इसमें 4 ट्रांजिस्टर लगे रहते हैं। ठीक है। तो हमारे इसमें हमारी जो प्रॉब्लम है इसमें 3055 वाले ट्रांजिस्टर में, इसमें वन साइड हमारी चल नहीं रही है। वो चल तो रही है पर हमारी बरबर कर रही है, तो हमारी फट फटी सी आवाज़ आ रही है। तो हम इसमें प्रॉब्लम देखेंगे, क्या दिक्कत है हमारी इसमें। तो मैं पहले इसके वायर लगा लेता हूँ। उन्होंने उनकी तरफ से इस ऐसे वायर आए थे। ठीक है। तो मैं इनके वायर लगा लेता हूँ, फिर वायर लगा के चेक करते हैं फिर हमारे इसमें क्या दिक्कत है। सबसे पहले मैं इसे ऑन कर लेता हूँ। ठीक है। तो ये अभी ऑन नहीं हुआ है, मैं ढंग से तार लगा लेता हूँ इसके। तो हम सही से तार लगाएंगे। ठीक है। तो तार लगाने के बाद फिर देखते हैं हमारे इसमें क्या दिक्कत है क्या नहीं है। तो ये ऑन हो चुका है। और गाइस, हमारे चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है। और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, जिससे कि आपको इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड न्यू वीडियो मिलती रहे डेली। ठीक है। तो हमारे ये ऑन हो चुका है। तो हम इसमें देखते हैं फिर इसके वायर लगा के, हमारे जो स्पीकर है कॉलम के वायर लगा के देखते हैं। तो हमें इसमें दोनों साइड लगा के चेक करेंगे, दोनों साइड हमारी ओके है या हमारी वन साइड हमारी कैसे कर रही है। तो हम पहले इसे चेक कर लेते हैं। तो हम पहले मैं दिखा देता हूँ आपको, इसके वायर लगा लेता हूँ, फिर उसके बाद दिखाऊंगा आपको। तो ये हमारे चल चुका है। ठीक है। तो आपको ब्लूटूथ स्पीकर का ऑन का वो आ गया होगा। ठीक है। तो हमारे ये चल चुका है। तो हमारी ऐसी आवाज़ दे रहा है, जैसे कि अब देख पा रहे होंगे आप। ठीक है। तो हमारा ये चल रहा है, तो ऐसी आवाज़ आ रही है आपको। ठीक है। तो अब मैं दूसरे वायर पहले वन साइड चेक करवा देता हूँ, फिर दूसरी साइड चेक करवाऊँगा आपको। तो मैं जैसे वायर इसके वॉल्यूम खोल रहा हूँ तो हमारी ऐसी आवाज़ आ रही है। ठीक है। तो मैं दूसरी साइड चेक करवा देता हूँ। तो दूसरी साइड चेक करवाने के बाद फिर आपको दिखाता हूँ। ऐसी जैसी आप देख पा रहे होंगे आप, ऐसी आवाज़ आ रही है इसमें बरबर की। ठीक है। तो ऐसे कर रहा है ये। तो वन साइड हमारी सही है, आवाज़ आ रही है, जैसे मैं वॉल्यूम तेज़ कर रहा हूँ या हमारे जैसे भी है, हमारी सही आवाज़ आ रही है। तो दूसरी तरफ हमारी आवाज़ नहीं आ रही इसमें। ठीक है। तो मैं जैसे इसके वायर खोल लेता हूँ, निकाल लेता हूँ, दूसरी साइड लगा के दिखा देता हूँ आपको। तो इसमें सही बज रहा है। ठीक है। तो हमें वन साइड हमें काम करना होगा इसमें। वन साइड हमारी क्या दिक्कत है इसमें देखेंगे प्रॉब्लम। तो हमारे दूसरी साइड आपको छेड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो हमारी जो वन साइड रहती है हमारी, जैसे कि हमारी वन साइड है, तो वन साइड पे काम करना है हमें। जो जो भी दिक्कत होगी देखेंगे, ट्रैक करेंगे, फिर इसे चेक करेंगे हमारी क्या दिक्कत हो सकती है ऐसे उसमें, जो हमारी आवाज़ ऐसी आ रही है। ठीक है। तो मैं इसे चारों तरफ से खोल लेता हूँ। तो आपने देख लिया होगा कि लेफ़्ट साइड में हमारी बरबर की आवाज़ आ रही है और राइट साइड में हमारी आ नहीं रही है। तो हमारी सारी ये पीसीबी में जो भी पेज लग रहे हैं तो उन्हें खोल लेंगे। ठीक है। तो चारों तरफ से इन्हें पेज को खोल लेंगे, जो उनसे भी इसमें बोल्ट कस रहे होंगे। तो हम इसे खोल लेते हैं। तो पीसीबी को बाहर निकाल के चेक कर लेना होगा कि पहले तो आपको देखनी है हमारी इसमें जो ये रजिस्टेंस रहती है, रजिस्टेंस को चेक करना है। फिर उसके बाद जो सी हमारी वन साइड की है, वो दूसरी साइड नहीं चेक करना। वन साइड से जो भी आ रहा होगा आउटपुट में रजिस्टेंस पे, तो वहाँ पे हमें रजिस्टेंस चेक करनी है। तो रजिस्टेंस को चेक करने का तरीका कंटिन्यूटी मोड पे लगा के, जैसे कि मैं दिखाऊंगा आपको, तो आपको ऐसी चेक करनी है। ठीक है। तो वन साइड आपको ऐसी चेक करनी है, जो उनसे जिधर भी आपकी आवाज़ ऐसी आ रही हो बड़ी बड़ी सी। तो मैं चेक करने का तरीका बता रहा हूँ। रजिस्टेंस को सबसे पहले ऐसे फॉल्ट में हमें क्या क्या चेक करना चाहिए। सबसे पहले रजिस्टेंस चेक करनी चाहिए दोनों साइड से। ठीक है। इसमें दो रजिस्टेंस रहती है, दो लेग एक तरफ मिली रहती है और दो अलग अलग रहती है। ठीक है। तो हमारी ये रजिस्टेंस ओके है, तो वीप साउंड आना चाहिए आपका। तो हमारी ये रजिस्टेंस ओके है। तो हम दूसरी चेक करेंगे। फिर दूसरा हमें क्या चेक करना है, मैं अभी आपको बताऊंगा। दूसरा हमें जो चेक करना है, इसके कहीं से वायर तो टूट नहीं रहे हैं, या हमारे कहीं से ट्रैक तो नहीं है आपका, जैसा गिर जाता है या उसमें ट्रैक टूट जाता है, तो उसे भी आप चेक कर सकते हो। अगर ट्रैक भी टूट रहा होगा तो उसे भी आप जॉइंट या जंपर करके आपको उसे ठीक कर लेना होगा। फिर हमें तीसरे नंबर पर हमें क्या चेक करना है, जो हमारी ये ट्रांजिस्टर रहते हैं 3055 वाले। ठीक है। तो इन्हें चेक करना होगा। कैसे चेक करना है, जैसे मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाई थी, पर एक बार आपको और बता देता हूँ हमें कैसे चेक करने हैं और हमें क्या किस चीज़ पे चेक करना है। जैसे कि हमने मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी मोड पे लगा रखा है, जिसे कहते हैं बजर मोड। ठीक है। तो मैं अभी पहले आपको दिखा देता हूँ, अच्छे से सेट कर लेता हूँ इसे।
तो हमें जो भी हमारा बेस होगा, बेस कलेक्टर टू एमीटर हमारी रीडिंग मिलेगी। जैसे कि इस पे हमारी, अब मैं दिखा देता हूँ आपको, एक तरफ मिल रही है और दूसरी तरफ भी हमारी इस पे मिल रही है। ठीक है, तो ये हमारा अभी तो सही है हमारा। तो अभी पहले चेक करेंगे दूसरी तरफ से। आपको वायर हटा के भी आपको चेक कर लेना होगा, क्योंकि वायर हमारे पीसीबी में लगे होते हैं, तो इस वजह से हमारा उसमें फॉल्ट नज़र नहीं आता। ठीक है, तो हमारे ये जैसे बेस पे लगा के हमारी रीडिंग आ रही है, बेस कलेक्टर टू एमीटर, तो हमारी ऐसी रीडिंग आनी चाहिए। तो हमारा ये सही है। अगर आपकी नहीं आ रही है तो हमारे ये ख़राब है, तो उसे हम बदल देंगे, फिर उसे चेक करेंगे कि हमारा ये ख़राब है सही है। तो मैं पहले इसे दिखा देता हूँ आपको। मैं इसके वायर हटा लेता हूँ जिनसे हमारे ट्रांजिस्टर के, ये जो काम करना है आपको, ट्रांजिस्टर के तार हटा के चेक करने होंगे। ट्रांजिस्टर के जिनसे तार आ रहे हैं, एमीटर बेस कलेक्टर, तो ये हमारे वन साइड जिधर हमारे प्रॉब्लम है उधर के हमें ये हमारे वायर हटाने होंगे, और उधर ही हमारी टेस्टिंग करनी होगी। ठीक है, जिसकी भी आपकी आवाज़ फट रही होगी ये हमारी आउटपुट में, तो उसकी हमें चेक करनी है। तो आप देख सकते हो, आप मैं दोबारा दिखा रहा हूँ आपको। तो मेरे मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी पे लगाना है, तो बेस ढूंढ लेना होगा हमारा, बेस कौन सा है और कलेक्टर कौन सा है, एमीटर कौन सा है, वो तो आपको पता चल जाएगी। ठीक है, तो आप ऐसे चेक कर सकते हो। तो बेस पे हमारी रीडिंग नहीं है, उस पे बेस पे रख के कलेक्टर पे आ रही है, एमीटर पे नहीं आ रही है। तो इस वाले पे मैं चेक कर रहा हूँ, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ इस पे। तो रेड हमें प्रोब रखनी है, फिर हमें उस पर चेक करना है, बेस पे रेड प्रोब रख के फिर दोनों लेग पे आपको चेक करना होगा। तो इसमें एक तरफ ज़्यादा बना रहता है खाँचा सा और एक तरफ कम, तो हमारी ये रीडिंग सही आ रही है। तो इतनी रीडिंग आपकी आनी चाहिए बेस टू कलेक्टर टू एमीटर। ठीक है, बेस पे हमारे जो रहता है ये प्रोब रेड वाली, तो कलेक्टर टू एमीटर हमारी रीडिंग आनी चाहिए। तो हमारी एक इसमें ट्रांजिस्टर हमारा शॉर्ट है, तो हमारे उस पे ट्रांजिस्टर पे हमारी रीडिंग नहीं आ रही है, तो उसे ट्रांजिस्टर को निकाल लेंगे, तो दूसरा लगाएंगे जो उनसा कि मैं दिखा रहा हूँ आपको। इस पर माइका पेपर ज़रूर लगाना है आपको, जिससे कि हमारा ख़राब ना हो हीट सिंक के वजह, हीट सिंक पे। ठीक है, तो हमें माइका पेपर ज़रूर लगाना होगा। तो हमें पहले इसे चेक करके दिखा देता हूँ मैं दोबारा से आपको, कभी आप फेक मारने लगो वीडियो को। तो मैं दिखा देता हूँ दोबारा से चेक करके। हमारे इसमें ट्रांजिस्टर ही ख़राब है, तो हमारे एक तरफ कलेक्टर पे आ रही है हमारी, और एमीटर पे नहीं आ रही है। तो हमारी 655 635 ऐसी ये रीडिंग आ रही है। ठीक है, तो हमारे दूसरे वाले ट्रांजिस्टर पे इतनी आ रही है रीडिंग, तो जो सा हमारा पहले वाला है उस पर भी हमारी इतनी रीडिंग आनी चाहिए। तो आप देख सकते हो मैंने दूसरा किस एम्पलीफायर में से निकाल के लगाया है ये, जो आप देख सकते हो। ठीक है, इसमें नंबर अभी दिखाऊंगा मैं, तो 3273 है। तो आप इसकी जगह इसे 3273 को भी लगा सकते हो। अगर आपको 3055 नहीं मिल रहा है, तो मेरे पे 3055 नहीं था, तो मैं इसे ही लगा रहा हूँ ट्रांजिस्टर को। तो ये भी हमारा सही है ट्रांजिस्टर, इसे भी आप लगा सकते हो। तो हमें जैसे ट्रांजिस्टर हमें खोलना होगा पीछे से, जहाँ पे हमारे हीट सिंक में ट्रांजिस्टर लगे रहते हैं, तो हमें अच्छे से खोलना होगा। तो जैसे हम आपने वायर हटाए हैं बेस पे और कलेक्टर टू एमीटर जैसे भी आपके वायर लग रहे हैं, सेम आपको ऐसे लगाने हैं। अगर आपके 3055 ट्रांजिस्टर नहीं मिल रहा है, तो आप ये वाले ट्रांजिस्टर लगा सकते हो। ठीक है, 3273 वाला आप ट्रांजिस्टर लगा सकते हो। ठीक है, तो हमें ऐसी जैसी आपने इसमें से निकाला है और ऐसी सेम ऐसी कसना है। ठीक है, अच्छे से कस लेना होगा, जिससे कि हीट सिंक से गैप ना हो। गैप हो गया तो हमारा ये ख़राब भी हो सकता है। ठीक है, तो हमें ये ट्रांजिस्टर को दोबारा बदल देना होगा, और कलेक्टर टू एमीटर हमारे वायर जैसे हमारे लग रहे हैं बेस कलेक्टर टू एमीटर, तो हमें ऐसे लगा लेने होंगे। ठीक है, तो हमारे सारे वायर हम ऐसे लगा लेंगे बेस कलेक्टर टू एमीटर। तो फिर ऐसी जैसे हमने पीसीबी में से हटाए थे, उसमें भी आप ऐसी जो आपके याद ना हो तो आप फ़ोटो खींच के रख सकते हो उनके। ठीक है, तो जैसे बेस टू कलेक्टर एमीटर आप ऐसी इन्हें लगा सकते हो वायर को। अगर आपके जब भी याद ना हो फ़ोटो खींचना भी, तो जैसे आपके दूसरे कनेक्शन दिखाई दे रहे होंगे, तो उनके भी ऐसे लगा सकते हो उनके देख के। ठीक है, तो ऐसे आप इसमें लगा सकते हो, जैसे मैं दिखा रहा हूँ आपको। जो पहले वाले ट्रांजिस्टर है दूसरी साइड के, उसमें भी वायरिंग सेम रहती है, तो उसमें से भी आप देख के लगा सकते हो। ठीक है, सोल्डिंग अच्छे से कर लेनी होगी, जिससे कि हटे ना वायर। तो हमारे सारे जैसे बेस कलेक्टर टू एमीटर है, वायर ऐसे लगा के, और फिर हमें पीसीबी में भी ऐसे लगा लेना होगा। ठीक है,
तो ऐसे ही चेक कर सकते हो। सबसे पहले हमारी रजिस्टेंस है, रजिस्टेंस के बाद हमारा कोई ट्रैक तो नहीं टूट रहा है, या हमारा कहीं से हमारा जो हमारे वायर रहते हैं ट्रांजिस्टर के वहाँ से तो हट नहीं रहे। तो हमें अच्छे से चेक कर लेना होगा। कभी आउटपुट के हमारे पर आउटपुट के हमारे हटे होते तो हमारी ऐसी आवाज़ नहीं आती, बिल्कुल ही बंद हो जाती। तो हमारे ये ट्रांजिस्टर में दिक्कत हो सकती है या हमारे रजिस्टेंस में या ये ट्रांजिस्टर में दिक्कत नहीं है तो फिर हमारे कहीं ट्रैक टूट रहे होंगे, वहाँ से ट्रैक करके तो आप उन्हें प्रिंट जो रहते हैं हमारे इसमें पीसीबी में वे भी हमारे टूट सकते हैं गिरने के बाद। जैसे गिर जाता है तो उसमें हमारे पीसीबी में हमारा झटका सा आ जाता है तो हमारी पीसीबी टूट जाती है। तो हमारी रीडिंग आ रही है, ठीक है। तो ट्रांजिस्टर में हमारी ऐसी रीडिंग आनी चाहिए 400-500 दोनों पे, कलेक्टर टू एमीटर बेस पे रख के कलेक्टर टू एमीटर हमारी रीडिंग आनी चाहिए। तो जितने भी हमारे वायर हमने हटाए थे हमें ऐसे लगा लेने हैं जैसे हमने हटाए हैं, ठीक है। बेस कलेक्टर टू एमीटर। तो हमें इतने जितने 3 वायर थे इसमें 3 वायर को अच्छे से हमें नंबर वाइज से लगा लेना होगा। तो हमारे सारे वायर को अच्छे से एक एक करके हम इन्हें लगा लेंगे। तो हमें ऐसे लगा लेना होगा तीनों वायर को, जितने भी हमने हटाए थे ट्रांजिस्टर के, ठीक है। तो तीनों वायर को अच्छे से लगा लेना होगा। तो फिर हमें ऐसे चेक करके हमें ऐसे ही इसे ठीक कर सकते हैं। हमें जो फटी सी आवाज़ आ रही है या तो हमारी रजिस्टेंस बेकार हो सकती है, जैसे रजिस्टेंस शॉर्ट हो जाती है तो उसमें रीडिंग दिखाई देता है, तो रजिस्टेंस भी हमारी शॉर्ट हो जाती है, ठीक है। तो हमारा जो इसके 30-55 की जगह हम इसमें ये वाला भी लगा सकते हैं, 32-73 जो ट्रांजिस्टर है हम इसे लगा सकते हैं। तो मैं अभी इसे ऑन करके दिखाऊँगा आपको। कॉलम के वायर लगा लेता हूँ जो उनसे हमारे स्पीकर के हैं आउटपुट के। तो ये आउटपुट के स्पीकर के वायर लगा लिए जो उनसे हमारे लेफ़्ट साइड की हमारी ऑडियो ख़राब थी तो उसमें आवाज़ आ रही होगी आपको, ठीक है। तो मैं इसे चेक करके दिखा देता हूँ। फिर दूसरी तरफ चेक करता हूँ, दूसरी तरफ भी हमारी सही आ रही है। तो ये वाली साइड तो हमारी ठीक थी, तो हमें जो सी हमने ठीक करी है वो वाली आपको मैं दिखाऊँगा दोबारा से वायर हटा के। तो हमारी उसमें भी अच्छे से आवाज़ आ रही है, ठीक है। तो हमारी इस वाली में भी वायर में अच्छे से आवाज़ आ रही है, देख सकते हो हमारे वायर भी लग रहे हैं कॉलम के, तो हमारे सही आवाज़ आ रही है, ठीक है। तो यही फॉल्ट था इसमें अच्छे से ऐसे से सही कर सकते हो आप। तो मैं जैसे आपको दिखाता हूँ वॉल्यूम बढ़ा के घटा के हमारे सही वर्क कर रही है, ठीक है। तो हम इन्हें ऐसे ही ठीक कर सकते हैं। तो आई होप गाइस आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम, जय हिंद।